Hello everyone, my name is Pooja and welcome to my channel Biology Door. So today in this video tutorial we will going to study about digestive system. Okay, in detail version we will going to study about the digestive system. Okay, so first of all we have to know about what is digestive system and what are the organs and what are the things related to them. So let's start. So initially we have to know about what is alimentary canal. Okay, this is a very important term. So alimentary canal kya hai? Alimentary canal is the canal that begins with the interior opening the mouth. What does it mean? Yahan se mouth se start hota hai. Okay, and then it opens out posteriorly through the anus. Aur anus tak jo hai ye jata. ठीक है, सो जो कैनल दैट गोज फ्रॉम द माउथ टू एनस इज नोन एज एलिमेंट्री कैनल. ओके, देन व्हाट हैपेंड, द माउथ लीड्स टू द बकल कैविटी और ओरल कैविटी. ये जो हमारा माउथ है, ओके, ये क्या लीड करेगा, इट कंसिस्ट बकल कैविटी और यू कैन से ओरल कैविटी. ओके, इट कंसिस्ट एंड द ओरल कैविटी हैज अ नंबर ऑफ टीथ एंड अ मस्कुलर टंग. सो हमारी जो बकल कैविटी है उसमें क्या क्या प्रेजेंट होते हैं, टीथ एंड टंग, विच इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ अवर डाइजेस्टिव सिस्टम. ओके, सो इनिशियली व्हाट हैपेंड, डाइजेस्टिव सिस्टम मीन्स वेन एवर वी टेक द कॉम्प्लेक्स फूड. ओके, अगर हम कोई भी खाना खाते हैं, कॉम्प्लेक्स फॉर्म में जो हमारा फूड होता है उसको सिंपलर वन में कौन कन्वर्ट करता है, हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम. ओके, विद द हेल्प ऑफ मास्टिकेशन मींस हम जो च्यूइंग करते हैं, कटिंग करते हैं फूड की, ठीक है, विद द हेल्प ऑफ टीथ, टंग एंड वेरियस एंजाइम्स दैट लीड्स टू द होल पार्ट इन द डाइजेस्टिव सिस्टम एंड ऑल्सो दैट टेक्स पार्ट वेरियस डाइजेस्टिव ग्लैंड्स ऑल्सो वी हैव, वेरियस ऑर्गन्स ऑल्सो वी हैव, लाइक esophagus we have the salivary glands, stomach, liver, pancreas, small intestine, large intestine and anus. Okay, so they are the organs that take part in our digestive system. Okay, then what happen, what we have, each tooth is embedded in a socket of jaw bone. This type of attachment is called thecodont. So thecodont kya hai, like you get all the notes from the NCERT only. So अगर आप मेरी videos के साथ पढ़ेंगे तो you will get every information about the NCERT. Okay? So यहाँ पे हर एक जो tooth है, हर एक जो हमारा tooth होता है, वो जब embedded होगा socket of jaw bone में, so उस attachment को क्या कहते हैं हम, thecodont कहते हैं. Okay? So the next point we have, the majority of mammals including human beings form two sets of teeth during their lifetime. So during the lifetime of humans we have the two sets of teeth. Initially we have the temporary milk teeth, so hum usko kehte hain temporary milk teeth, and then we have the permanent teeth. Okay, so milk teeth ko hum deciduous तिथ भी कह सकते हैं, एंड दैट वॉज रिप्लेस्ड बाय द परमानेंट और एडल्ट तिथ. सो दिस टाइप ऑफ डेंटिशन इज कॉल्ड डाइफोडोंट. डाइफोडोंट क्या होता है, व्हेन वी हैव द टू सेट्स ऑफ तिथ ड्यूरिंग देयर लाइफ टाइम. सो ये मोस्टली मैमल्स में ही होते हैं, ठीक है. सो इनिशियली टेम्पररी मिल्क तिथ हम कहेंगे उसको, एंड देन वी हैव टेल दैट द परमानेंट teeth. Okay, now let's study about the teeth. So human has 32 permanent teeth which are of four types. So initially what are the four types of teeth? Number one is incisor, then canine, then premolars and molars. Okay, सो जो हमारा इंसिजर है, ओनली टू इंसिजर इज प्रेजेंट एंड वन कैनाइन इज प्रेजेंट, टू प्रीमोलर इज प्रेजेंट एंड थ्री
molars are present. So we got a formula of tit, that is 2123, and lower side also 2123. This is the formula of our tit. Okay. So incisor means eye, canine means C, premolar and molar. Okay. So arrangement of tit in each half of the upper and lower jaw in order of ICPM is represented by a dental formula. So dental formula kya hai hamara? 2123. Okay. This one is our dental formula. So what happened then, that jo hard सरफेस है तित के ऊपर, ठीक है, जो हमारा तित है इसके ऊपर जो हार्ड च्यूइंग सरफेस है वो किससे बना होता है? दैट इज मेड अप ऑफ इनेमल. ओके, दिस वन इज अ इम्पॉर्टेंट पॉइंट, दैट द हार्ड च्यूइंग सरफेस दैट आर मेड अप ऑफ एनेमल, और वो क्या करेगा? मैस्टिकेशन करेगा. सो मैस्टिकेशन ऑफ फूड मीन्स कटिंग, और यू कैन से च्यूइंग ऑफ फूड, और कन्वर्जन ऑफ कॉम्प्लेक्स फूड इन टू सिंपलर वन. ओके, सो देन वॉट वी हैव द टंग इज, अब हमारे पास, हमने तित के बारे में पढ़ लिया. सो ऑरल कैविटी कंसिस्ट ऑफ तित एंड टंग ऑल्सो, राइट? सो टंग इज फ्रीली मूवेबल मस्कुलर ऑर्गन. टंग क्या है? फ्रीली मूवेबल मस्कुलर ऑर्गन that attach to the floor of the oral cavity by the frenulum. Okay, then what we have in the oral cavity? The oral cavity leads into a short pharynx which serves as a common passage for food and air. ठीक है, जो oral cavity है उसके just बाद हमारा क्या आ रहा है? Pharynx आ रहा है, और pharynx जो है एक common passage है किसका? Food और air का. ठीक है, ऑसोफिगस एंड द ट्रैकिया ओपन इन टू द फेरिंग्स. अब हमारे पास फेरिंग्स के बाद जो लीड करेगा वो लैरिंग्स. सो फेरिंग्स लीड्स टू द लैरिंग्स, एंड लैरिंग्स इज आवर साउंड बॉक्स. सो साउंड बॉक्स अगर पूछा जाए तो फेरिंग्स नहीं है, लैरिंग्स को हम साउंड बॉक्स कहते हैं. इट प्रेजेंटेड हेयर, राइट? सो आफ्टर दिस वट वी हैव द ईसोफेगस. एसोफेगस है, और यहाँ पे हमारा ट्रैकिया है, ठीक है, जस्ट ओवर ओरल कैविटी के बाद, एंड देन वी हैव द स्टोमक, राइट? सो इन बिफोर दैट वन मोर पॉइंट वी हैव अ कार्टिलेजिनस फ्लैप. यहाँ पे एक फ्लैप भी प्रेजेंट होगा जस्ट व्हेन इट एंटर्स इनटू द ट्रैकिया एंड द एसोफेगस, कॉल्ड एपिग्लोटिस. एपिग्लोटिस क्या होता है? दैट प्रिवेंट द एंट्री ऑफ फूड इन टू द ग्लोटिस, ओपनिंग ऑफ द विंड पाइप ड्यूरिंग स्वेलिंग. जब हम खाना जो है निगलते हैं, ठीक है, स्वेलोइंग करते हैं, सो ये एपिग्लोटिस क्या करेगा? ये प्रिवेंट करेगा फूड की एंट्री एट द टाइम ऑफ जब हमारा विंड पाइप जो है ओपन होगा. लाइक एक साथ अगर हम खाना खा रहे हैं और लाइक एयर आ रही है, तो दैट विल बी हार्मफुल फॉर आवर बॉडी. ओके, सो एक के बाद एक अगर हमारे हम सांस ले रहे हैं, तो हमारे जो जहां से फूड की एंट्री हो रही है वो फ्लैप हो जाएगा, लाइक एपिग्लोटिस हमारा क्लोज हो जाएगा. देन इफ वी वॉन्ट टू लाइक हम खाना खा रहे हैं, देन इट विल बी लाइक क्लोज. ठीक है, देन वॉट वी हैव द स्टोमक. स्टोमिक क्या है? स्टोमिक इज ऑल्सो मेजर पार्ट ऑफ आवर डाइजेस्टिव सिस्टम. द एसोफेगस इज थिन लॉन्ग ट्यूब विच एक्सटेंड्स पोस्टीरियरली पासिंग थ्रू द नेक, थोरेक्स एंड डायफ्राम, दैट लास्ट लीड्स टू द जे शेप बैग लाइक स्ट्रक्चर. सो दिस इज अ बैग लाइक स्ट्रक्चर, ओके, एंड जे शेप्ड, जे शेप में होगा और बैग लाइक स्ट्रक्चर होगा जिसको हम स्टोमक कहते हैं. ठीक है, एंड द मस्कुलर स्पिंक्चर दैट इज गैस्ट्रो ऑसोफिगल रेगुलेट्स द ओपनिंग ऑफ ऑसोफिगस इनटू द स्टोमक. ये देखो, यहाँ पे हमारा ये ऑसोफिगस है, ठीक है, इसकी ओपनिंग कहाँ पे हो रही है? दिस वन. ठीक है, यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं? अ मस्कुलर स्पिंक्चर दैट इज गैस्ट्रो ऑसोफिगल. ओके, द स्टोमक located in the upper left portion of the abdominal cavity.
अब इसकी पोजीशन क्या है? पोजीशन है हमारी अपर लेफ्ट पोर्शन ऑफ एब्डोमिनल कैविटी, एब्डोमिनल कैविटी, ठीक है। सो एब्डोमिनल कैविटी के जस्ट अपर लेफ्ट पोर्शन में ये जो है लोकेटेड है। आफ्टर दैट इट हैव दी फोर मेजर पार्ट्स। नंबर वन इज कार्डियक पोर्शन, यहाँ पे है हमारे पास कार्डियक मोशन पोर्शन, एंड वी हैव दी फंडेक पोर्शन एंड देन पाइलोरस। ओके, सो कार्डियक पोर्शन क्या है? इनटू विच द ओसोफिगस ओपन ओपन्स, जहां पे ओसोफिगस जो है हमारा ओपन हो रहा है, इसको हम कहते हैं कार्डियक पोर्शन, ठीक है। देन वी हैव अ फंडेक रीजन, फंडेक रीजन जो है हमारा वो क्या है? दिस इज दी लाइक मेन सेंट्रल रीजन, जो हमारा मेन सेंट्रल रीजन है हम उसको फंडेक रीजन कहेंगे। और पाइलोरिक पोर्शन जो है वो विच ओपन्स इनटू द फर्स्ट पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन। अब यहाँ पर हमारा एक स्मॉल इंटेस्टाइन जो है एक्सटेंड हो रहा है, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन कहाँ से एक्सटेंड होगा? हमारा पाइलोरिक पोर्शन से, ठीक है। सो दिस इज द रीजन्स ऑफ स्टोमक। नाउ वी हैव द इंटेस्टाइन्स। सो इंटेस्टाइन्स क्या है? स्मॉल, वी हैव टू टाइप्स ऑफ इंटेस्टाइन्स, राइट। सो वी हैव स्मॉल इंटेस्टाइन एंड लार्ज इंटेस्टाइन, ओके। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या है? स्मॉल इंटेस्टाइन इज डिस्टिंग्विशेबल इनटू थ्री रीजन्स। स्मॉल इंटेस्टाइन आल्सो कंसिस्ट ऑफ थ्री रीजन, दैट इज नंबर वन इज सी शेप्ड डियोडेनम, देन लॉन्ग कॉइल्ड मिडल पोर्शन जेजेनम, एंड कॉइल्ड हाईली कॉइल्ड इलियम। जो ये आप देख रहे हो यहाँ पे, इनसाइड द लार्ज इंटेस्टाइन देयर इज अ पोर्शन ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास थ्री रीजन्स है। नंबर वन इज व्हाट? ड्यूओडेनम। ड्यूओडेनम क्या है? द ओपनिंग ऑफ स्टोमक इनटू द ड्यूओडेनम इज गार्डेड बाय पाइलोरिक स्फिंक्टर। यहाँ पे स्टोमक से और स्मॉल इंटेस्टाइन तक यहाँ जब ओपनिंग होती है तो हम इस पोर्शन को क्या कहते हैं? ड्यूओडेनम कहते हैं, ओके। एंड इसको कौन गार्ड करके रखता है? पाइलोरिक स्फिंक्टर, ओके। देन वी हैव द इलियम। इलियम ओपन्स इनटू द लार्ज इंटेस्टाइन। अब ये जो हमारा है इलियम, ये कहाँ ओपन होगा? लार्ज इंटेस्टाइन में ओपन होगा, ठीक है। एंड इट ऑल्सो कंसिस्ट सीकम, कॉलन एंड रेक्टम। अब यहाँ पे सीकम प्रेजेंट है, कॉलन है, एंड देन एट द लास्ट रेक्टम प्रेजेंट है, ठीक है। दिस इज द ऑल्सो द पार्ट ऑफ इलियम। देन वी हैव द सीकम। सीकम इज अ स्मॉल ब्लाइंड सैक विच होस्ट सम सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। सो सीकम इज द पार्ट ऑफ वॉट? इलियम, राइट। सो इलियम का जो पार्ट है ये, इसको हम कहते हैं स्मॉल ब्लाइंड सैक। यहाँ पे स्मॉल ब्लाइंड सैक पोर्शन होता है, ठीक है, और विच होस्ट सम बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ओके। एंड देन वॉट वी हैव? वी हैव द नैरो फिंगर लाइक ट्यूबुलर प्रोजेक्शन। एक नैरो फिंगर लाइक ट्यूबुलर प्रोजेक्शन है, इसको हम कहते हैं वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स। दिस वन इज द अपेंडिक्स, वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स, विच इज अ वेस्टिजियल ऑर्गन अराइजेस फ्रॉम द सीकम। ये एक वेस्टिजियल ऑर्गन है, इसे हम जो है निकाल भी सकते हैं हमारी बॉडी से। एक वेस्टिजियल ऑर्गन है, और ये किससे अराइज हो रहा है? ये सीकम से अराइज हो रहा है, ठीक है। The cecum opens into the colon and the colon also divided into the four parts. अब यहाँ पे जो हमारा colon है ये four parts में divide हो रहा है। Number one is ascending, transverse and descending. So this is the part of large intestine. So ये है हमारा क्या है? Ascending colon. And this one is the transverse. And this one is the descending colon. ओके, द डिसेंडिंग पार्ट ओपन्स इनटू द रेक्टम विच ओपन आउट थ्रू द एनस। अब हमारा जो डिसेंडिंग पार्ट है ये ओपन हो जाता है रेक्टम में, एंड एट लास्ट इट गोज थ्रू ओपन टू द एनस, ओके। सो दिस इज ऑल अबाउट द इंटेस्टाइन।
Now we have the histology of alimentary canal. Histology of alimentary canals means we have the different layers of alimentary canal. ठीक है, अब कौन सी layer है? सबसे पहले हमारा है, हम कहते हैं जिसको serosa, then muscularis, then submucosa and mucosa. ओके, अगर हम इंटरनली अंदर से देखेंगे तो हमारे पास जो म्यूकोजा है, दिस इज द इनर मोस्ट लेयर ऑफ द एलिमेंट्री कैनल. ओके, इनर मोस्ट. और आउटर मोस्ट कौन सी है? सेरोसा. सेरोसा इज द आउटर मोस्ट लेयर. सेरोसा इज द आउटर मोस्ट लेयर एंड इज मेड अप ऑफ थिन मेसोथीलियम विथ सम कनेक्टिव टिश्यूज. ओके, एंड मस्कुलरिस. मस्कुलरिस क्या है? इज फॉर्म्ड बाय स्मूथ मसल सेल. स्मूथ मसल सेल से बनती है एंड यूजुअली अरेंज इनटू अ इनर सर्कुलर एंड आउटर लॉन्गिट्यूडनल एयर. यहाँ पे देखो, एक इनर सर्कुलर पोर्शन मिलेगा और आउटर लॉन्गिट्यूडनल पोर्शन मिलेगा, इसको हम मस्कुलरिस कहते हैं. एंड ऑब्लिक मसल लेयर मे बी प्रेजेंट इन सम रीजन्स. ठीक है, अब है हमारे पास सब म्यूकोजल. थर्ड लेयर हमारी कौन सी है? सब म्यूकोजल लेयर. इज फॉर्म्ड ऑफ लूज कनेक्टिव टिश्यू कंटेनिंग नर्व्स. अब यहाँ पे जो हमारे पास लूज कनेक्टिव टिश्यूज है, जो जिसमें कहाँ पे प्रेजेंट होती है? नर्व्स में, ब्लड एंड लिम्फ वेसल, ब्लड वेसल्स में. ठीक है, तो वहां पे जो लेयर प्रेजेंट होगी उसको हम कहते हैं सब म्यूकोजल. ओके, इन ड्यूडेनम ग्लैंड्स आल्सो प्रेजेंट इन सब म्यूकोजा. ओके, देन व्हाट वी हैव द इनर मोस्ट लेयर. इनर मोस्ट लेयर कौन सी थी? एज ऑलरेडी आई टोल्ड यू, म्यूकोजा. सो इनर मोस्ट लेयर लाइनिंग ऑफ द ल्यूमेन ऑफ एलिमेंट्री कैनल इज म्यूकोजा. दिस लेयर फॉर्म्स इररेगुलर फोल्ड्स इन द स्टोमक एंड स्मॉल फिंगर लाइक फोल्डिंग्स कॉल्ड विलाई. अब विलाई किसको कहते हैं? विलाई इज प्रेजेंट इन मोस्टली इन स्मॉल इंटेस्टाइन. ठीक है, और ये विलाई जो है ये एक फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होती है इसकी, लाइक दिस. दिस इज लाइक विलाईज. ओके, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होगी, लाइक प्रोजेक्शन होगी यहाँ पे इस तरीके से, जो कि एब्जॉर्प्शन को क्या करती है? इंक्रीज करती है. इट हेल्प इन द एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड. ओके, सो द सेल लाइनिंग द विलाई प्रोड्यूसेस न्यूमरस माइक्रोस्कोपिक प्रोजेक्शन कॉल्ड माइक्रोविलाई गिविंग अ ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस. यहाँ पे आपको बहुत सारी माइक्रोविलाईज भी प्रेजेंट होंगी जो क्या करेंगी? ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस प्रोवाइड कराती है. एंड दीज मॉडिफिकेशन इंक्रीज द सरफेस एरिया. ये क्या करती है? सरफेस एरिया इंक्रीज करती है फॉर द एब्जॉर्प्शन. विलाई आर सप्लाइड विद द नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज एंड अ लार्ज लिम्फ वेसल कॉल्ड लैक्टील. लैक्टील किसे कहेंगे हम? जब हम विलाई जो है, विलाई को हम सप्लाई करवाएंगे विद द नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज, बहुत ज्यादा नेटवर्क ऑफ कैपिलरीज के साथ एंड द लार्ज लिम्फ वेसल के साथ, तो उसको ग्रुप में हम कहते हैं लैक्टील. ओके, सो म्यूकोजल एपिथीलियम हैज गॉबलेट सेल्स. गॉबलेट सेल्स क्या होती हैं? जो क्या करती हैं? विच सीक्रेट म्यूकस. ये म्यूकस सीक्रेट करेंगे एंड हेल्प इन द लुब्रिकेशन, जो कि किसमें हेल्प करेंगे? लुब्रिकेशन में हेल्प करेंगे व्हेन एवर द डाइजेशन ऑकर. ओके, देन वी हैव द म्यूकोजा. म्यूकोजा ऑल्सो फॉर्म ग्लैंड्स इन द स्टोमक. जो म्यूकोजा लेयर है, इनर मोस्ट लेयर, वो क्या करती है? गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है बनाती है. ठीक है, एंड क्रिप्ट्स इन बिटवीन द बेसिस ऑफ विलाई इन द इंटेस्टाइन, इसको हम कहते हैं क्रिप्ट्स ऑफ लेबरकुन. ऑल ऑफ द फोर लेयर शो मॉडिफिकेशन इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द एलिमेंट्री कैनल. तो ये हो गई हमारी हिस्टोलॉजी ऑफ एलिमेंट्री कैनल.